शाबाश बेटा, बहुत बढ़िया मुन्ना। रोला जमाना है लोंडो में, रोला क्रेज दबदबा। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। हमारे यहाँ ऐसा ही होता है। लेकिन ये साला कर क्या रहा है यहाँ पे? मार साले का खोपड़ी तोड़ साले। चीन टपाक डमडम। चला जा भोसड़ी के। बैगन। औरत का चक्कर बाबू भैया, औरत का चक्कर बहुत बेकार होता है। बड़ा हरामी हो बेटा। सॉरी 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 सॉरी। अबे साले। अच्छा ठीक है, समझ गया। ऐसा मत करो मेरी जान। ये बड़ी अच्छी बात कही आप। अभी मजा आएगा ना भिड़ो। अच्छा कुछ भी दोस्तों, इस साउंड इफेक्ट्स को अपनी वीडियो में आसानी से यूज कर सकते हो, कहीं से कोई भी कॉपीराइट नहीं आएगा। बस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना। इसको कलेक्ट करने में बहुत मेहनत लगती है।